1 चम्मच देसी घी, किशमिश और बादाम को हल्का सा आपने ब्राउन कर लेना है। ब्राउन होने के बाद आपने इनको अलग से निकाल देना है और फिर इसमें ही आपने अपनी सेवइयों को ब्राउन कर लेना है। ब्राउन होने के बाद आपने इसमें मिल्क डालना है और मिल्क में थोड़ा सा आपने केसर डाल देना है और फिर इसी मिल्क में आपने उन सब चीज़ों को ऐड कर देना है। सेवइयाँ, किशमिश और बादाम और कोकोनट मिल्क और 1 टोरी आपने चीनी ऐड कर देनी है और फिर देखिए इसका टेस्ट क्या आएगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल।